हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके साथ आयुर्वेदिक काढ़ा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो आजकल कोविड के टाइम आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा और आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। तो देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सूखे मसाले लेंगे, जिसमें मैंने 5 से 6 लौंग, दालचीनी और बड़ी इलायची ली है। अब हम इन सबको दरदरा कूट लेंगे। अब हम एक पैन लेते हैं। मेजरिंग कप से मैंने यहाँ पर 2 कप पानी डाला है। गैस को ऑन कर लेते हैं। फ्लेम हम मीडियम टू हाई अभी रखेंगे। पानी को हम हल्का सा गर्म होने देते हैं। अब हम इसमें 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे, 1 चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक, 5 से 6 तुलसी की पत्तियाँ, 2 से 3 चुटकी काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने दरदरा सूखा मसाला है, इसे भी हम डाल देंगे। एक बार उबाल आने पर हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। उबाल आ गया है, गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देते हैं। इसमें हम 2 से 3 चम्मच जैगरी पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे मीडियम फ्लेम पर 5 से 6 मिनट तक पकने देंगे। इतनी क्वांटिटी में आराम से 3 से 4 कप काढ़ा बन जाएगा। 5 से 6 मिनट हो गया है, गैस को बंद कर देते हैं। अब हम इसे एक कप में छान लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, रेडी है ये हमारा आयुर्वेदिक काढ़ा। आई होप आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक करिए, अपनों के साथ शेयर करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।